So everybody, today we are starting a steel structure. Before going into the Excel steel structure syllabus, okay, let me first tell you that basically HPSC follows the working stress method of steel structure. Okay, why is that? That is also I am telling you. Actually, to calculate to use limit state method, you have to use IS code for steel structure. Okay, so that is why what happens whenever you are considering limit state method, you must go with steel structure. You must go with IS code in order to go do your numericals in limit state method. Okay, so that's the main problem here. And today we are actually discussing from the basics only, steel structures from its basics. So what we will do, we will go for first, we will go for various members. We will talk about various members. I will give you notes about those. Then we will talk about the connections. Then we will go for the structural design. Okay. That only those things is generally required. Okay. So let us start. Okay. So basically today I will be talking about the members. Members, first we will talk about the members. Okay, everyone, you can see my the screen right now. Yes. So whenever we talk about the various kinds of members, okay. So let us start from the simplest member. Okay, that is, so we've been talking about the members. So there are generally two types of member. One member that is called built-up member and other called standard member, okay. All rolled member, rolled steel. और दूसरा क्या है बिल्ट अप रोल स्टील मेंबर बिल्ट अप स्टील मेंबर एक्चुअली व्हाट आर दोज थिंग्स एक्चुअली लेट अस डिस्कस दोज थिंग्स बिल्ट अप मेंबर्स आर दोज मेंबर्स व्हिच आर एक्चुअली कंस्ट्रक्टेड एज आवर रिक्वायरमेंट ओके सो व्हेनेवर यू नीड ए first talk about let us talk about the roll structure roll steel because then only you can go for built up steel okay whenever we are considering roll steel those steel structures those are generally members simple members okay those are actually standardized by IS code okay so first we get angles okay so there are two types of angles equal and unequal and how does an angle looks like okay so let me draw it properly for you okay. Ultimately I have to use my free hand okay I don't know how much proper I can draw this okay so whenever you see this kind of structure those are generally our angle structure we can see this, there is a 90 degree angle between those two legs okay they are called legs okay leg this is also a leg okay both of the leg has same thickness both of the leg in any condition it may be equal it may be unequal they will have the same thickness okay in any condition they will have the same thickness but their length may be varied okay
okay, this is A, let us, this is B. For equal member, equal angles, A is equal to B. For unequal angle, A is not equal to B. Okay, there are various unequal angles, there are various equal angles. And how we generally, in IS code, how we actually give them name, okay, we call them ISA, okay? In so it is called Indian Standard Angle. Indian Standard Angle, okay? So Indian Standard Angle, then we will have to give the length of A and B. So basically, ISA, let me consider 60 into 60 into 6. So what does it mean? It means it is an equal angle because we are considering 60 and 60. Okay, it has a length of 60 in this position and here also 60 length. Okay, this is 60. Similarly, we can consider this is also 60. What this 6 means? Can anybody tell me? It means the thickness. It means the thickness of the 6. Okay. If I consider ISA 80 into 60 into 10, that means it is an unequal angle because it has two different length. Okay. These lengths are in mm. I already told you. Okay. So this is also in mm. So these are the various length. The length of one leg is 80 mm, another length is 60 mm, and this is the thickness. Okay. Now, another thing you always require to calculate the area of the cross sectional area of your members. Okay. In case of an Indian standard angle, it is very easy. However, whenever you are designing a structure and you are considering some because of some calculation, aap logo ko agar IS Indian standard angle ko matlab uska cross sectional area janna hai. So basically, what you can do, you can calculate, but we also have the exact area in your steel table. Okay, so all of you has come through your steel table. I think you have done a steel structure, obviously. So whenever you are considering your steel table, if you have those steel table steel with you, please go through those steel table. You will know all the members present in Indian standard. Okay. Now the problem is again, if you have to go with if you have to do complex numerical in your APPSC exam, then you have to carry your IS code as well as steel table. But in your exam, it is already said that you can't use any kind of paper. Okay, you can't take any kind of IS code. If you can't take IS code, then you can't do in limit state method. Okay, so that is why in Arunachal we can still see those working stress method calculation. Okay. And in steel also, you will get working stress method. But to be in a safe position, I will try to incorporate some limit state method inside your those calculations. Okay. So let us go to the another member, another kind of member. Okay. First, we go through the angle. Then let us consider T. Indian standard T. Okay, so here you can see the structure will look like this. It is not very easy to do. So this is a T, Indian standard T. So this part is called web. And the upper part will be called flange. Okay.
So the lower part is called lower, the upper part will be called flange. Okay. So we may have various kind of T sections. Okay. So let us consider what are those T sections. Okay. By the way, it is the flange width is always actually denoted by B, and the wave height, it is not wavelength or wave height, okay, it is the height of the total member. Wave starts from here only, okay, the wave portion starts from here only, but the height is calculated from this point to this point, okay. So basically to this point, from this point, this is h. Okay, so this is Indian standard TV. Okay. Students, please wait for me. Okay, so we will have different type of T beams. Okay, so those are, let me write down those names. First, let us consider ISNT. ISNT. The full form of this member is Indian Standard Normal T Bar. Indian Standard Normal T Bar. ओके नॉर्मल थी बार को छोड़ दीजिए. फिर उसके बाद आते हैं ISDT. ओके सो IS का फुल फॉर्म तो आप लोग जानती हो, इंडियन स्टैंडर्ड. D का कुछ मीनिंग होगा, T का मीनिंग TE है. ओके सो जो D का मीनिंग है उसका उसके बारे में ही मैं लिख देता हूं. D का मीनिंग है डीप लेग. डीप लेग. ओके फिर इसके बाद और एक है ISLP. अब L का मीनिंग क्या है? L का मीनिंग है लाइटवेट. ओके इसका मतलब एक और आएगा, उसको हम बोलेंगे मीडियम वेट. और सिमिलरली और एक होगा, उसको हम बोलते हैं हैवी वेट. ओके जनरली उसको हम एच सेक्शन भी बोलते हैं, ISHT. ओके इंडियन स्टैंडर्ड, इसका फुल फॉर्म को लिख देता हूं, इंडियन स्टैंडर्ड, इंडियन स्टैंडर्ड स्लिप टी बार, SLIP. Okay, sorry. Slip T bar from H section. Okay. Okay, sir. Sir. Okay, students, let's get back to this. So it is slit from H section. Now, if I go directly from to H section, let me tell you, we will talk about I section also. If we have larger flange in I section, generally in I section, those flanges are smaller length. Okay, so if we have larger flange, then we will call it H section. Okay, so we will talk about I section right now. Okay.
So let us start I sections. Okay. So I section में आप लोगों को क्या देखना है? अब I section को किस काम के लिए यूज करते हैं? कोई स्टूडेंट मुझे बताइए कि I section को किस काम के लिए हम यूज करते हैं? I section को हम किस काम के लिए यूज करते हैं? जनरली कौन सा मेंबर? एक्सियल फोर्स एग्जैक्टली नहीं, फ्लेक्चरल. ओके, एक्सियल भी ले सकता है वो, ऑब्वियसली. आई सेक्शन को हर जगह पे यूज किया जाता है. आई सेक्शन जैसे कि समझ लीजिए एक हैवी स्ट्रक्चरल, अगर हैवी इंडस्ट्रियल स्ट्रक्चर आप बना रहे हो और आप मेंबर्स को यूज कर रहे हो, आप देखना मैक्सिमम मेंबर आई सेक्शन ही होगा. आई सेक्शन से सब फ्रूट बन जाता है. ओके, अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आई सेक्शन का इतना यूज क्यों होते हैं. ओके, आई सेक्शन का बेसिकली यूज जो है आई सेक्शन का, उसी सेम शेप में उसको जनरली एज ए बीम यूज किया जाता है. तो इसी के वजह से आई सेक्शन को इंडियन स्टैंडर्ड कोड में आई सेक्शन नहीं, बीम बोला जाता है. अब आप लोग शायद पूछोगे कि क्यों यूज करते हैं आई सेक्शन को एज ए बीम. ओके, तो मैं थोड़ा आप लोग को स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स का नॉलेज को थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ आज. ओके, तो आई सेक्शन जनरली देखने में ऐसा होगा, एक आई सेक्शन देखने में कुछ इस तरह का होगा. ओके, तो टेम्पलेट में ड्रॉ करना थोड़ा सा मुश्किल है. आप लोग देखिए, मैं आई सेक्शन को अच्छे से दिखा देता हूँ आप लोगों को. ओके, आई सेक्शन, एक आई सेक्शन किस तरह का देखता है. सब कुछ यहाँ पे सबको दिख रहा है ना, ये दिस इज एन आई सेक्शन. ओके, ये एक आई सेक्शन. अब आप लोग ये चीज देख लो कि इसको एक बीम की तरह यूज किया जाता है. इसका बाय द वे बॉडी को अगर आप देखोगे, बीम का जो डेप्थ के पोर्शन में जो पार्ट है वो बहुत ही कम है ना. तो इसके बारे में हमने अभी तक जो भी बीम देखा है आरसीसी में, आप लोगों ने बीम के बारे में ऑलरेडी आप लोग जानते हो, बीम इस तरह का होता है ना. बीम इस तरह का होता है, एक रेक्टेंगुलर शेप का होता है बीम. ओके, तो बीम के बीच में से जो लाइन जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? कोई बताइए मुझे, इस लाइन को हम क्या बोलते हैं? Anyone, please tell me what is the name of this line? Chat में भी बता सकते हो अगर आप चाहते हो तो. सभी इंटरेक्ट कीजिए मेरे साथ, अच्छा लगेगा तभी. ओके, तो इसको हम बोलते हैं न्यूट्रल एक्सिस, है ना. अब बीम में क्या आता है? बेंडिंग आता है. तो न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर किस तरह का प्रेशर आता है? कॉम्प्रेशन या टेंशन क्या आता है बीम के ऊपर? सॉरी, न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर कॉम्प्रेशन. यस, न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर कॉम्प्रेशन आता है. अब शायद बहुत सारा लोग शायद पूछ रहा है कैसे, अगर आप लोग भूल गए हो तो मैं आप लोगों को एक मतलब स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स का सिंपल कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा क्लियर कर रहा हूँ, बाकी कुछ नहीं. ये जो बीम आप लोगों को मैं एक दिखा देता हूँ कि समझ लीजिए ये आपका एक बीम है, ये बीम है. और बीम जनरली क्या होता है? सपोर्टेड होते हैं. समझ लीजिए ये सिंपली सपोर्टेड बीम है. अब ये बीम जब बैंड होगा तो वो कैसा होगा? इस तरह से शेप लेगा, वो इस तरह से आएगा और ये पलब पार्ट हो जाएगा इस तरह से, और ये वाला नीचे वाला पार्ट जाएगा इस तरह से, है ना. और जो न्यूट्रल एक्सिस है अभी वो देखने में इस तरह का हो जाएगा. अब आप लोग मुझे बताओ, जिन लोगों को ये कंफ्यूजन हो रहा है, ऊपर टेंशन हो रहा है या कंप्रेशन हो रहा है, तो आप लोग बताओ ये पॉइंट से लेके ये पॉइंट तक उसका बीम का ओरिजिनल लेंथ था.
अभी बीम का और फाइनल लेंथ जो है ये पॉइंट से लेके ये पॉइंट तक आ गया। अगर किसी को देखने में कंफ्यूजन हो रहा है तो मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। हाँ हाँ अब देखो ये ओरिजिनल लेंथ है, यहाँ से लेके यहाँ तक ओरिजिनल लेंथ था। अब फाइनल लेंथ यहाँ से लेके यहाँ तक है। आप लोग बताओ इसका लेंथ बढ़ा है या घटा है? ऑब्वियसली घट गया है। घटता कब है, लेंथ कब घटता है, लेंथ कब कम होते हैं? जब हम उसके ऊपर कॉम्प्रेशन एक्ट करते हैं, जब उसको हम अंदर की तरफ पुश करते हैं तो उसका लेंथ घट जाते हैं या कम हो जाते हैं। सिमिलरली न्यूट्रल एक्सिस के नीचे देखिए, ओरिजिनल लेंथ यहाँ से लेके यहाँ तक था, अभी फाइनल लेंथ कहाँ से यहाँ से यहाँ तक हो गया, इसका लेंथ क्या हो गया है, इंक्रीज हो गया है। इसका मतलब न्यूट्रल एक्सिस के नीचे टेंशन आएगा। आई थिंक क्लियर, इट इज क्लियर टू एवरीवन। ओके अब आप लोगों को मैं दूसरा कहानी सुनाता हूँ कि कॉम्प्रेशन तो कॉन्क्रीट ले लेता है लेकिन कॉन्क्रीट टेंशन नहीं ले पाता है ना, तो इसीलिए हम जनरली आरसीसी में क्या करते थे, इसमें रीइंफोर्समेंट डाल देते थे। और थ्योरी के हिसाब से अगर आप लोग देखोगे, ये जो व्हाइट पोर्शन है इसमें कॉन्क्रीट रहेगा लेकिन ये टेंशन में कुछ भी हेल्प नहीं करने वाला, कुछ भी हेल्प नहीं करने वाला। इसका मतलब मैं अगर ये कॉन्क्रीट को हटा के स्टील को वहां पे रखने का कुछ दूसरा इंतजाम करो तभी भी ठीक है। इसीलिए हम जब स्ट्रक्चर को कास्टिंग करते हैं तो हम टी बीम को ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। टी बीम देखने में इस तरह का होता है, उसमें जो बीम होता है, बीम वाला पोर्शन स्लैब के साथ फिक्स हो जाते हैं ना, तो स्लैब इस तरह से आगे बढ़ते और एक बीम जनरली उसके साथ एक ही साथ स्ट्रक्चर में बनाया जाता है, तो इस पोर्शन को हम जनरली टी बीम बोलते हैं। तो टी बीम स्लैब से अलग से नहीं रहता है, स्लैब के अंदर में ही घुसा रहता है। ओके तो टी बीम क्यों बनाते हैं, टी बीम में आप लोगों को हेल्प मिलता है ज्यादा लोड उठाने का। सिमिलरली यहाँ पे भी वही है, तो ये सारा का सारा लोड स्टील ही लेगा है ना, तो मैक्सिमम जो स्ट्रेसेस होते हैं वो एंड पोजिशन में होते हैं हमेशा, बीम कॉन्क्रीट का बीम हो या स्टील का बीम हो, वो मैक्सिमम स्ट्रेस हमेशा एंड की तरफ होगा। तो इसका एंड एक तरफ तो यहाँ पे, दूसरा एंड यहाँ पे, तो आप लोग देखो यहाँ पे पूरा का पूरा एरिया को, पूरा का पूरा विथ को कंसिडर करके रखा है, लेकिन इसके अंदर की तरफ जो इस पोर्शन में उतना प्रेशर, इतना स्ट्रेस नहीं आएगा, इसीलिए इस पोर्शन का शेप को घटाया गया है। तो एक आई सेक्शन जनरली क्या होता है, बहुत ही इकोनॉमिक होते हैं, इकोनॉमिकल सेक्शन होते हैं। ओके तो आई सेक्शन को यूज करना बहुत ही इकोनॉमिकल होते हैं, इसीलिए आई सेक्शन को एज ए बीम यूज किया जाता है। तो मैंने बहुत सारा चीज बोल दिया आई सेक्शन के बारे में, लेकिन उसके साइजेस के बारे में बताता हूं। अब ये जो बी सफिक्स एफ दिया गया है ये है विड्थ ऑफ फ्लैंज। ओके फिर इसके बाद आप लोगों को और एक चीज मिलेगा, वो है टी एफ का मतलब है थिकनेस ऑफ फ्लैंज। ओके ये है हमारा विड्थ ऑफ फ्लैंज, और जो ये है थिकनेस ऑफ फ्लैंज। सिमिलरली ये तो डेप्थ ऑफ द एंगल हो गया, डेप्थ ऑफ द सेक्शन हो गया, और ये जो थिकनेस है यहाँ पे टी डब्ल्यू दिया गया है ना, ये है थिकनेस ऑफ वेव। इसके अलावा अभी हमें H1 और H2 बोल के दो चीज मिलते हैं यहाँ पे, एक होता है यहाँ से लेके यहाँ तक, इस पोर्शन को जनरली हम H1 बोलते हैं। ओके हाइट ऑफ वेव बोल सकते हो आप लोग, ये IS मतलब हमारा जो भी हमारा स्टील टेबल होते हैं, स्टील टेबल में H1 H2 को अच्छे से शो करके उसका वैल्यू के बारे में बताया गया। तो आई सेक्शन का जो भी शेप है वो देखने में इस तरह का होता है, और इसमें ये सब वैल्यूज आप लोगों को जानना होता है। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ आई सेक्शन। इन बिटवीन किसी को अगर कुछ पूछना है आप लोग पूछ सकते हो मुझे। ओके तब तो आगे बढ़ता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले आएगा आई सेक्शन को, मैंने पहले ही बताया है, इसको हम बीम बोलते हैं। तो इसमें आप लोगों को मिलेगा ISJB, इसका फुल फॉर्म है इंडियन स्टैंडर्ड जूनियर बीम। ओके नेक्स्ट आते हैं ISMB, बहुत ही ज्यादा आता है ये, इसका एम का मतलब है मीडियम वेव।
ओके सिमिलरली आप लोगों को मिलेगा ISLB, एल का मतलब है लाइट वेट, ओके इसके अलावा आप लोगों को मिलेगा ISWB, ये है इसका मतलब है इंडियन स्टैंडर्ड वाइड फ्लैंज बीम। ओके अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये वाइड फ्लैंज क्या होता है, ओके तो यहाँ पे मैं आप लोग को एक पिक्चर दिखाता हूँ जिससे आप लोग को थोड़ा बहुत क्लियरिटी मिलेगा कि ISW भी क्या होता है। ये पिक्चर अच्छा रहेगा मेरे हिसाब से। ओके तो यहाँ पे सारा का सारा मेंबर्स के बारे में ही है, तो मैं इस पिक्चर को डाल देता हूँ ज्यादा अच्छा होगा। ये शायद कुछ क्लोज क्लोज क्लोज, ठीक है तो ये पिक्चर शायद यूट्यूब से आया है कुछ तरीके से। ओके तो ये देखिए व्हाइट फ्लैंज का, देखिए फ्लैंज विड्थ देखिए कितना ज्यादा है ना, और आई बीम जिसको यहाँ पे सिर्फ आई बीम बोला है, ये दोनों आई बीम है। ओके तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस आई बीम का जो विड्थ है फ्लैंज विड्थ बहुत ही कम है, हाउएवर यहाँ पे फ्लैंज का जो विड्थ है वो बहुत ज्यादा है। ओके तो इसीलिए हम बोलते हैं वाइड फ्लैंज बीम। ओके सो दिस विल बी ISWB, ये कोई दूसरा मेंबर नहीं है, ये आई बीम नहीं है, ये दोनों ही आई सेक्शन है। हाउएवर हमने एल सेक्शन जो बोला, एल एंगल बोला है, एल एंगल नहीं बोलते इसको, जस्ट एंगल बोलते हैं। ओके कोई एल एंगल बोल के चीज नहीं है। ओके ये टी बार है, टी डबल ई बार है। ओके इसको बहुत सारे लोग सी सेक्शन बोलते हैं, सी सेक्शन, दिस इज चैनल सेक्शन। ओके और ये जनरली रेक्टेंगुलर सेक्शन है, इसी तरह का पाइप सेक्शन भी आता है, तो हम उन सब के बारे में बात करते हैं। ओके तो डब्ल्यू भी आप लोगों ने जान लिया, ISWB भी क्या होते हैं। अब हम बात करते हैं चैनल सेक्शन के बारे में, चैनल सेक्शन। होते दो हाफ हाफ वीड होते हैं, फ्लैंज होते हैं और एक पूरा का पूरा वेव आप लोगों को मिलेगा, तो देखने में एक साइड इस तरह का होता है। ओके ये एक सिंपल सा चैनल सेक्शन है, तो चैनल सेक्शन उस चैनल सेक्शन का यही है, तो इसको हम बी बोलेंगे, इसको हम विड्थ ऑफ चैनल बोलेंगे बी, और इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक जो है हमारा दैट इज हाइट। ओके इसका थिकनेस को टी एफ बोला जाएगा, यहाँ पे भी इसका थिकनेस को बोला जाएगा टी डब्ल्यू, क्योंकि ये अल्टीमेटली वेब है और ये दोनों अल्टीमेटली फ्लैंजेस है। ओके तो इसमें क्या क्या टाइप आएगा, ISGC। ओके तो इसको बोलते हैं इंडियन स्टैंडर्ड गेज चैनल, गेज चैनल। ओके इसके अलावा आप लोगों को मिलेगा ISJC, जेसी का मतलब आप लोग जानते ही हो, जूनियर जूनियर चैनल। फिर आप लोगों को मिलेगा LC, ISLC, इसका L का मतलब भी आप लोग जान चुके हो, लाइट वेट। ओके सिमिलरली आप लोगों को मिलेगा ISMC,
मीडियम वेट, ओके। और इस तरह से आप लोगों को अलग अलग मीडियम वेट चैनल विथ पैरेलल फ्लैंज, ओके। अब यहाँ पे एक चीज बता देता हूँ, ये जो फ्लैंजेज होते हैं ये देखने में मतलब आप लोगों को पैरेलल दिख रहा है, लेकिन ये कुछ इस तरह का होता है, ठीक है। ये जो होता है वो कनेक्शन इस तरह का होता है, यहाँ पे भी ये जनरली कुछ इस तरह का होता है, ओके। तो ये पैरेलल नहीं होता। अगर मैं इसको पूरा पैरेलल बना दूं किसी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, अगर इसको पूरा पैरेलल बनाया जाता है तो इस तरह का सेक्शन को जनरली ISMCP बोलते हैं, ISMCP, ओके। तो बाकी वही है, इंडियन स्टैंडर्ड मीडियम वेट चैनल ही है ये, मीडियम वेट चैनल, उसके साथ लगेगा जस्ट विथ पैरेलल फ्लैंजेस। ओके, तो ISMCP आप लोगों को यहाँ पे मिल जाते हैं, ओके। दो आर चैनल सेक्शंस। अब आप लोगों को ये लग रहा होगा ये सेक्शन क्या है, ओके। तो इन सेक्शंस को एक एक करके देखते हैं। तो हमारे पास और एक है, इंडियन स्टैंडर्ड स्क्वायर सेक्शन। तो स्क्वायर सेक्शन किस तरह का होता है, वो देखने में स्क्वायर होते हैं और अंदर की तरफ वो होलो होते हैं। तो अभी आप लोग जिस तरह का, अगर आप लोग कोई स्टील से बनाया हुआ ऊपर में प्लाईवुड लगा हुआ टेबल पे बैठ रहे हो, तो मोस्ट ऑफ द केसेस ये हो सकता है कि आप लोगों का टेबल इस तरह का स्क्वायर सेक्शन या इंडियन स्टैंडर्ड पाइप सेक्शन से बना होगा। ओके, तो पाइप सेक्शन ऑब्वियसली ये सर्कल है और इसके अंदर में खाली जगह, ओके। फिर उसके बाद आते हैं इंडियन स्टैंडर्ड बॉक्स सेक्शन, बॉक्स। ये बॉक्स सेक्शन स्क्वायर सेक्शन जैसे ही होते हैं, जस्ट ये रेक्टेंगुलर शेप में मिलता है। ये रेक्टेंगुलर शेप में आएगा, अंदर की तरफ इस तरह का होगा, बोलो, ओके। इसके अलावा भी आप लोगों को मिलेगा इंडियन स्टैंडर्ड राउंड बार, और स्क्वायर बार, ओके। तो ये इसके आगे एक होलो वर्ड लिख सकते हैं। तो राउंड बार क्या होता है, वो बेसिकली एक राउंड होते हैं जो आप लोग का रिइंफोर्समेंट जिस तरह का होता है वही है, उसी तरह का होता है। तो इसके अंदर में कोई होल नहीं होता, ये पूरा का पूरा सॉलिड होते हैं। सिमिलरली आप लोग जहां पे अगर आप लोग कुछ इस तरह का मतलब कुछ ये आप लोग के घर में ग्रिल है, ग्रिल में हो सकता है कि आप लोगों का स्क्वायर बार है। इसके अलावा भी हमारे पास प्लेट्स होते हैं और कुछ रेक्टेंगुलर बार्स होते हैं, ये रेक्टेंगुलर बार्स है। तो ये रेक्टेंगुलर बार मोस्ट ऑफ द केसेस आप लोगों को कहाँ पे दिखाई देगा, ये भी ग्रिल्स पे दिखाई देते हैं। ग्रिल के साइड वाला पोर्शन को जनरली इससे बनाया जाता है, ओके। और अल्टीमेटली इसके अलावा हमारे पास और एक है जेड सेक्शन, ओके। तो ये जेड सेक्शन को आप लोगों ने अगर कहीं पे मतलब ये लोकल जो ये वेल्डिंग शॉप होते हैं वहां पे भी स्ट्रक्चर कुछ बनते हैं ना, जैसे कि आप लोगों का खिड़की या जो वेंटिलेटर्स वगैरह, कभी कभी जेड सेक्शन मतलब मोस्ट ऑफ द केसेस जेड सेक्शन से बनाया जाता है हमेशा। अब आप लोग पूछ रहे होंगे ये जेड सेक्शन क्या है, देखने में कुछ इस तरह का होता है जेड सेक्शन,
ओके, तो आप लोग और एक क्वेश्चन पूछते हो, पूछ सकते हो कि इस तरह का काम करने से क्या फायदा मिलता है। तो जेड सेक्शन का क्या काम है, समझ लीजिए आप एक खिड़की बना रहे हो। ओके, खिड़की बना रहे हो तो खिड़की का मतलब ये तो नहीं पूरा का पूरा स्टील से बनाओगे, आप लोग उसका फ्रेम को स्टील से बनाओगे, है ना। बाकी यहाँ पे ग्लास लगाया जाएगा। ओके, अब ग्लास लगाने के लिए कोई तो ग्रूव चाहिए ना, तो अगर मैं यहाँ पे क्रॉस करके काट देता हूँ तो ये साइड से देखने में कुछ इस तरह का होगा, एक साइड इस तरह का, दूसरा साइड इस तरह का, और अगर बीच में मुझे कहीं पे ग्लास लगाना है तो मैं ग्लास को इस जगह पे लगा सकता हूँ। ओके, तो ये ग्लास पोर्शन को वो सपोर्ट करेगा, ये वाला पोर्शन को आप साइड में जो भी आप लोग का ये हिंज होते हैं हिंज के साथ कनेक्ट करो इसको, कहीं अगर कहीं पे मतलब अगर हमें कोई लॉक लगाना है तो इस जगह पे लॉक लगा सकते हैं। तो दिस इज ए जेड सेक्शन, सो दिस इज जेड सेक्शन। इतना ज्यादा ये सब चीजों के बारे में आता नहीं है, मेनली आप लोगों को ध्यान देना है आई सेक्शन, चैनल सेक्शन एंड एंगल सेक्शन, मोस्ट ऑफ द केसेस एंगल सेक्शन। अब ठीक है, मैं आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को थोड़ा सा और एक बात बताता हूँ कि ये बिल्टअप सेक्शन क्या रह गया, हमने जो छोड़ दिया था बिल्टअप सेक्शन, ये क्या है। समझ लो आप लोगों के पास आई सेक्शन नहीं है और आप लोगों के पास है इंडियन स्टैंडर्ड बार, तो आप क्या करोगे, दो बार्स को आप लोग, दो बार को इस तरह से, एक बार को आप लोग लोगे इस तरह से, एक बार को आप इस तरह से कंसिडर कर लो, मैं यही यूज करता था, समझ लो ये एक बार है आपका। ओके, और दूसरा बार को भी आप ले लो साइड में। ओके, ये दोनों मिल गया। अब इसमें हम क्या करेंगे, हम करेंगे इसमें वेल्डिंग, हम यहाँ पे वेल्डिंग कर देंगे। ओके, तो ये क्या बन गया आप लोग का, एक बिल्ट अप एंगल बन गया, दिस इज ए बिल्ट अप एंगल। ये कोई स्टैंडर्ड एंगल नहीं है, ये कोई रोल स्टील नहीं है, दिस इज बिल्ट अप स्टील। ओके, तो यहाँ पे आप लोगों को एंगल मतलब वेल्डिंग कर देना है, दोनों को कनेक्ट कर देना है, तो हो गया आप लोगों का बिल्ट अप एंगल। सिमिलरली अगर आप लोगों को एक टी सेक्शन चाहिए, समझ लो आप लोग एक टी सेक्शन को बनाने की कोशिश कर रहे हो, सो टी सेक्शन को किस तरह से बनाएंगे, आप लोगों के पास है एक नॉर्मल सा मेंबर। ओके, और आप लोगों को कॉन्फिगर करना है यहाँ पे टी सेक्शन से। ओके, अब यहाँ पे हम करेंगे क्या, वेल्डिंग कर देंगे, इस पोर्शन में वेल्डिंग कर दिया, ये पोर्शन में वेल्डिंग कर दिया, क्या मिल गया आप लोगों को, बिल्ट अप टी पार्ट। ओके, जब भी समझ लीजिए साइट में कुछ रिक्वायरमेंट होते हैं लेकिन उसको स्टैंडर्ड शेप से उस रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं किया जा सकता, तब बिल्ट अप सेक्शन को बनाया जाता है। अब और कभी कभी अगर हमारे पास स्टैंडर्ड मेंबर का कमी हो जाए, शॉर्टेज हो जाए, तो आप लोगों को इस तरह से बिल्ट अप मेंबर बनाना पड़ेगा। ओके, क्लियर अबाउट डेट, किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो। एनीवन, ठीक है, आगे बढ़ता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। तो ये हो गया हमारा मेंबर्स के बारे में, तो आप लोग ये मत सोचिए कि सारा का सारा याद करना पड़ेगा क्या, ये याद करना इतना भी मुश्किल नहीं है। अगर आप लोग याद नहीं भी करना चाहते हो तो यहाँ से ज्यादा क्वेश्चन आता है नहीं, लेकिन कब एक एक दो बार तो आया था, राइट अबाउट वेरियस टाइप्स ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड मेंबर्स, तो आप जितना टाइप्स ऑफ मेंबर्स के बारे में लिख सकते हो उतना ही अच्छा है। ओके, तो मैं इन सब के बारे में मतलब शॉर्ट नोट्स ड्राइंग के साथ कुछ अगर मुझे मिलता है तो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा, हाउएवर यहाँ पे मैंने जो आप लोगों को बताया वही आप लोगों के लिए काफी है, उसको बता देता हूँ। तो अब हम बात करेंगे, ये तो हो गया मेंबर्स के बारे में, अब हम बात करेंगे कुछ कनेक्शंस के बारे में। ओके, सो नेक्स्ट आएगा फास्टेनर्स, हम इसको बोलते हैं फास्टेनर्स, फास्टेनर्स मतलब कनेक्टर्स।
also structure. Past tenors. अब आप लोग में से कोई एक मुझे बताइए, फास्टेनर का एक एग्जांपल मुझे बताइए। फास्टेनर से आप लोग क्या समझते हो? व्हाट आर फास्टेनर्स? कोई भी बताओ। बॉल्स। बॉल्स, वेरी गुड। इसके अलावा और एक? रिवेट्स सर। रिवेट्स, रिवेट्स। ओके, बॉल्स एंड रिवेट्स आर जनरली वी आर कंसीडरिंग मोस्ट ऑफ द केसेस, दोज आर फास्टेनर्स। बट आज हम बॉल्स के बारे में ज्यादा डिस्कस करेंगे, रिवेट्स के बारे में ज्यादा इंपॉर्टेंस देंगे वर्किंग स्ट्रेस मेथड में। हाँ, बॉल्स के बारे में भी डिस्कशन करना होगा। रिवेट के बारे में क्यों, आप लोग मुझे पूछ सकते हो, व्हाई रिवेट्स? बिकॉज दिस इज इजी। रिवेट्स के बारे में बात करना इजी होते हैं, कैलकुलेशन इजी होते हैं। बॉल्स का कैलकुलेशन थोड़ा सा क्रिटिकल होते हैं। तो आप लोग अगर आईएस को देखोगे लिमिट स्टेट मेथड से, सारा का सारा बॉल्स के थ्रू ही होता है, रिवेट्स के थ्रू बहुत ही कम होता है। ओके, ठीक है, आगे बताओ। तो यहां में हमें पहले मिलेगा रिवेट्स, रिवेट्स रिवेट्स। तो रिवेट देखने में कैसा होता है उसके बारे में हम देख लेते हैं। ओके, तो एक रिवेट का एक सिंपल सा एक रिवेट, एकदम पुराने जमाने का रिवेट के बारे में देख लेते हैं। अच्छे से पिक्चर होने से ज्यादा ये एक रिवेट है, ये दोनों रिवेट आप लोग देख रहे हो। रिवेट इस तरह का होता है, लेकिन रिवेट का ड्राइंग के बारे में और एक पिक्चर को देख लेता हूँ, तो हमें वहां पे टाइप्स के बारे में पता चलेगा, टाइप्स ऑफ रिवेट्स के बारे में एक ही साथ। ओके, सो दीज आर वेरियस टाइप्स ऑफ रिवेट्स। आप देख रहे हो, ये तो रिवेट के बारे में एकदम सिंपल सा बूल है, बटन रिवेट बोलते हैं हम इसको, या स्नैप हेड रिवेट बोलते हैं। ओके, और इसके अलावा हमारे पास दूसरा इस तरह का रिवेट्स होते हैं। अब कुछ कुछ मतलब इन सब का भी क्लासिफिकेशन होते हैं, समझ लीजिए। ये जो काउंटर सांक होते हैं, काउंटर सांक, ये काउंटर सांक रिवेट्स का और तीन टाइप है। एक तो सिंपल काउंटर सांक है, 120 डिग्री में ये एंगल रहेगा। ओके, तो ये एंगल जो है, ये दोनों लाइन अगर 180, ये दोनों लाइन बेसिकली, ये दोनों लाइन कितना एंगल करते हैं अंदर में, उसी के ऊपर इसका अलग अलग टाइप होते हैं। ओके, समझ लीजिए, ये समझ लीजिए 90 डिग्री कर रहा है, ये 90 डिग्री वाला होगा, कोई 120 डिग्री करेगा, कोई 60 डिग्री करेगा। तो दोज आर वेरियस काइंड ऑफ काउंटर सैंक रिवेट्स, या फ्लैश रिवेट भी बोला जाता है इसको। ओके, तो इसके अलावा हमारे पास फ्लैट हेडेड रिवेट है, हमारे पास बटन हेडेड, या हमारे पास स्नैप हेडेड रिवेट है, इसको स्नैप हेड भी बोलते हैं। ओके, तो इस तरह का रिवेट हमें मिलता है। तो जनरली हम इस, ये जो स्नैप हेडेड या बटन रिवेट है, यही सबसे ज्यादा यूज होते हैं। तो इनके बारे में ही सबसे ज्यादा हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे। तो पहले हम बात करते हैं कि एक रिवेट में क्या क्या पार्ट होते हैं, रिवेट्स का अलग अलग पार्ट के बारे में हम देख लेते हैं। ओके, और एक पिक्चर कंसिडर कर लेता हूँ।
parts in a rivet. So these are the various part. अब देख रहे हो, ये है head, sir, shank, body और tail. ये tail होगा हमेशा, ये जरूरी नहीं है लेकिन हो सकता है tail रख भी सकते हैं. ओके, हमेशा ये present नहीं भी हो सकता है. जनरली आप लोगों को head and shank के बारे में ज्यादा ध्यान से देखें. अब एक रिवेट किस तरह से काम लगता है आप लोगों को बोल्ट में मालूम है? बोल्ट में तो नट्स होते हैं ना, उसको टाइट करने पर कोई भी चीज को वो पकड़ सकते हैं. अब बात करते हैं, दो प्लेट को अगर मुझे कनेक्ट करना है, ओके, तो उन दोनों प्लेट को कनेक्ट करने के लिए एक रिवेट किस तरह से हम प्लेस करते हैं? तो आप लोगों ने रिवेटिंग देखा नहीं है, रिवेटिंग अलग अलग तरीके से होते हैं. तो रिवेटिंग आप लोगों ने क्या, मैंने भी देखा नहीं. ओके, सच बोलने में क्या चीज, तो रिवेटिंग किस तरह से होते हैं उसके बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूँ. ओके, तो आप लोग सोच रहे होंगे सर ने देखा नहीं तो कैसे पता चला. मैं डिस्कवरी देखता हूँ ना, तो मुझे डिस्कवरी में पता चला है. ओके, तो ये समझ लीजिए, ये आप लोग का एक प्लेट है, दूसरा प्लेट यहाँ पे है. कोई सा, कोई स्मार्ट सा बंदा मुझे बताओ कि ये किस तरह का कनेक्शन है, किस तरह का जॉइंट है? लेफ्ट. वेरी गुड. और ये स्मार्ट बॉय कौन है? चौचौन है ना, क्या कौन बोल रहा था? लेफ्ट जॉइंट. यस, दिस इज लेफ्ट जॉइंट. ओके, लेफ्ट जॉइंट में क्या करेंगे? तो पहले मैं आप लोगों को बताता हूं कि यहाँ पे हम प्रोवाइड करेंगे एक होल. होल होगा, ठीक है, ऊपर से देखने में आप लोगों को जस्ट होल दिखाई देगा. ओके, अब क्या है कि इसको हम क्लियर कर देता हूं. जनरली क्लियर करने का कोई तरीका नहीं है, पूरा का पूरा लाइन मिल जाएगा, इसीलिए मैं थोड़ा व्हाइटनर लगा रहा हूँ यहाँ पे. तो इस तरह का होगा. अब आप लोग क्या करोगे, आप लोग यहाँ पे रिवेट को प्लेस करोगे. समझ लो एक स्टैंडर्ड बटन हेडेड रिवेट ले रहा हूँ, तो एक रिवेट इस तरह का होगा. बाय द वे उसका बॉडी जो है, बॉडी और जो उसका साइड होगा उसके बीच में स्पेसिंग होता है. ये जो आप लोगों को यहाँ पे जो आप लोग जो स्पेस देख रहे हो इस पार्ट को, ये दोनों पार्ट को जनरली हम बोलते हैं क्लियरेंस. क्लियरेंस होना बहुत जरूरी है, नहीं तो रिवेट अंदर घुसेगा ही नहीं. ठीक है, तो क्लियरेंस होने के बाद आप लोग रिवेट को लगा दोगे यहाँ पे. ओके, चेक करता हूँ मैं. ओके, तो क्लियरेंस होने के बाद हमने रिवेट को लगा दिया. अब यहाँ पे रहेगा एक डाई. डाई मतलब उसमें एक शेप होते हैं और उसको उस जगह पे जस्ट शेप को लाने के लिए बैठाया जाता है. तो एक डाई को इस तरह से बैठाएंगे हम यहाँ पे. ओके, ये बाय द वे बहुत लंबा होगा, ये इतना लंबा होगा कि ये वाला पार्ट ये टच करेगा ही नहीं. ठीक है, तो मैं इस चीज को थोड़ा सा मिटा देता हूं ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो. ओके, तो ये क्या होगा, जनरली और थोड़ा लंबा होगा ये वाला पोर्शन, ये टच कर रहा होगा. ओके, और आप लोगों का रिवेट का एक्सेल हेड यहाँ पे. अब डाई को यहाँ पे प्लेस करने के बाद इसमें जोर से हैमरिंग करेंगे. ओके, हैमरिंग करने पर इस पोर्शन उसका जो एक्सेल पोर्शन है, शैंक पोर्शन में आएगा कॉम्प्रेशन. एक मेंबर को जब आप कंप्रेस करते हो तो क्या होता है, पहला तो बात इसका लेंथ कम हो जाते, लेकिन दूसरा बात इसका जो विड्थ होते हैं वो बढ़ जाते है ना, थिकनेस बढ़ जाते है. ये सिंपल पॉइजन्स रेशियो से आप लोगों को मालूम पड़ेगा. ओके, तो ये सॉफ्ट मटेरियल होने के वजह से ये पहला तो क्या है कि इसका बॉडी फूल जाएगा दोनों डिरेक्शन में, और यहाँ का जो क्लियरेंस था इसको फिल अप कर देगा, ये नीचे आ जाएगा. और जो यहाँ पे था ये वाला पोर्शन, ये अल्टीमेटली फाइनल आप लोगों को किस तरह से मिलेगा, फाइनली ये एक फुल फ्लेज्ड स्ट्रक्चर बन जाएगा. कैसा? वो कुछ इस तरह का. वो अल्टीमेटली आप लोगों ने पुश किया तो ये अंदर आएगा. मैंने सारा का सारा मिटा ही दिया यहाँ पे. ओके, तो बेसिकली ये देखने में कुछ इस तरह का बन जाएगा. अल्टीमेटली ये रह गया आप लोगों का प्लेट, ये रह गया प्लेट, और मैं इसको भी मिटा देता हूँ, इसका भी कोई जरूरत नहीं है हमें.
फाइनली ये क्या होगा, ये यहाँ पे आ जाएगा, दूसरा पार्ट यहाँ पे आ जाएगा, और ये जो अंदर का क्लियरेंस था ये पूरा का पूरा फिल अप करके वो यहाँ पे रह जाएगा, इस तरह से बन जाएगा। ओके, तो ये है एक रिवेटिंग का तरीका, एक रिवेटिंग किस तरह से होते हैं वो तरीका यहाँ पे हम कंसिडर कर सकते हैं। तो बेसिकली एक रिवेट को एक ही बार यूज किया जा सकता है, उसके बाद उसका यूज नहीं होता है। ओके, रिवेट को एक ही बार यूज किया जा सकता है, एक बार यूज करने के बाद दूसरा रिवेट को हम यूज नहीं कर सकते। ओके, तो मैं जस्ट एक इमेज मुझे मिल गया, मैं उसको आप लोगों को दिखा देता हूँ, हाउ टू रिवेट किस तरह से फिट किया जाता है आप लोगों को पता चल जाएगा। ये पिक्चर ज्यादा अच्छा है आप लोगों के लिए, ये बाप रे इतना छोटा पिक्चर। तो रिवेट को इस तरह से लगाया जाता है, देखो आप लोग ये एक रिवेट है, यहाँ पे रिवेट को उन लोगों ने अच्छे से बनाया नहीं है, बाय द वे ये एक रिवेट है, ठीक है, नीचे एक लोअर डाई है, ऊपर में अपर डाई है, और इन दोनों को जब पुश करेगा तो ये रिवेट फाइनल शेप ये ले लेगा। ओके, यहाँ का रिवेट एक्चुअली देखने में जो इन लोगों ने ड्रॉ किया है वो एक्चुअली रिवेट देखने में इस तरह का है, ये वाला पोर्शन से लेके ये रिवेट। ओके, तो ये एक प्रेस रिवेट है जिसको हम यहाँ पे पुट कर रहे हैं। ओके, फिर दाई के हिसाब से इसको अपना शेप दे दिया गया, तो लोअर पोर्शन क्या बन गया इस तरह से, सॉरी अपर पोर्शन इस पोजीशन में ये इस तरह का एक हेड बन जाता है। तो आप लोग समझ रहे हो ना किस तरह से ये काम करेगा, किस तरह से ये एक्चुअल रिवेट मतलब ये पोजीशन से अल्टीमेटली ये पोजीशन तक किस तरह से बनता है। तो दिस इज ए काइंड ऑफ प्रेस या अनयूज्ड रिवेट, और एक यूज्ड रिवेट देखने में इस तरह का होगा। ओके, तो यूज रिवेट अनयूज रिवेट, ओके दिस इज एन यूज रिवेट। आई होप सबको समझ में आ गया है ये क्या है अल्टीमेटली। तो रिवेटिंग को इस तरह से किया जाता है, मैं क्यों बता रहा हूं ताकि आप लोगों का फंदा क्लियर रहे कि हाँ रिवेट क्या होता है, इसको कनेक्ट कैसे किया जाता है। मैंने सारा का सारा बता दिया, रिवेट कैसे लगाया जाता है ये नहीं बताया, तो कोई पूछ लिया तो आपको पूरा, आप लोग कुछ नहीं जानते बोस वो पता लगेगा, मतलब वो साबित होगा, लेकिन आप रिवेट के बारे में सारा का सारा भी जान सकते हो। ओके, हाँ प्री हीटिंग मतलब जब जो मेथड प्री हीटिंग करने पर क्या होता है, जो प्रेशर हम यहाँ पे पुट करते हैं वो प्रेशर कम से हो जाता है, क्योंकि हीट करने पर क्या होता है लोहा जनरली सॉफ्ट बन जाता है, तो इसको शेप देना ज्यादा आसान हो जाता है। तो अगर आप लेकिन अगर आप प्री हीट करोगे तो इस तरह से कंसीडर किया जा सकता है, लेकिन हमेशा प्रीहीट नहीं करते, कुछ कुछ सॉफ्ट मटेरियल है जिसको हाथ से भी लगाया जाता है, तो जनरली प्रीहीट करना फील्ड में थोड़ा मुश्किल होते हैं। तो जितना भी फील्ड रिवेट्स होते हैं वो जनरली कोल्ड रिवेट ही होते हैं, ठीक है, उस हिसाब से उसको लगाया जाता है। ठीक है, तो रिवेट्स के बारे में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, तो रिवेट में किस तरह का प्रॉब्लम्स आएगा, किस तरह का फेलियर होगा उसके बारे में हमें जानना है। ओके, तो हम दो तरह का चीजों के बारे में जानेंगे, रिवेट में जिस तरह का फेलियर होगा बोल्ट में भी उस तरह का ही फेलियर होगा। तो बोल्ट के बारे में मैं आप लोगों को एक थोड़ा सा दूसरा चीज बता देता हूँ, टाइप्स ऑफ बोल्ट के बारे में मैं अभी नहीं बता रहा हूँ, मैं जस्ट बोल्ट को बता रहा हूँ, बोल्ट किस तरह का देखने में होते हैं और बोल्ट में प्रॉब्लम क्या होते हैं उसको देखते हैं। प्रॉब्लम मतलब ये हमारे हिसाब से, मतलब एक स्टूडेंट के हिसाब से बोल्ट का कैलकुलेशन में प्रॉब्लम क्या होगा।
तो यहाँ पे मैं लिख ही देता हूँ बोल्ट, तो यहाँ पे बोल्ट एंड नट दोनों है। ओके तो आप लोग देखिए, इसको तो हेड ही बोलते हैं, बोल्ट का हेड, ये नट, नट को छोड़ दो। तो बोल्ट में दो पोर्शन होते हैं, तो एक तो पोर्शन होते हैं शैंक वाला पोर्शन, दूसरा होता है थ्रेड वाला पोर्शन। तो थ्रेड का लेंथ कितना है और शैंक वाला जो अनथ्रेडेड पोर्शन है उसका लेंथ कितना है, दोनों को जानना जरूरी है। एक को बोलते हैं ग्रिप लेंथ, दूसरा है थ्रेड लेंथ। अब एक बोल्ट, अगर बोल्ट का सबसे वीक पोर्शन कहाँ पे, आप लोग मुझे बताओ, क्या वो हेड है, क्या वो ग्रिप है, क्या वो थ्रेड है? बोल्ट एक एक बोल्ट कहाँ पे टूटता है, मैक्सिमम बोल्ट कहाँ पे टूटता है और क्यों टूटता है, कोई मुझे बता पाएगा कौन सा जगह पे बोल्ट टूटेगा? बोल्ट कहाँ पे टूटने का चांसेस ज्यादा है? दो ऑप्शन देता हूं आप लोगों को, मैं दो ऑप्शन दे रहा हूं आप लोगों को। ऑप्शन नंबर वन ये एक सेक्शन, ऑप्शन नंबर टू ये एक पोर्शन। ओके, कोई किसी ने आंसर दिया है मुझे? थ्रेड। ओके, थ्रेड, थ्रेड में क्यों टूटेगा वो आप लोगों को मैं बता देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए, ये वाला पोर्शन में देखिए डायमीटर कितना है इसका, अगर मैं डायमीटर बात करूँ तो ये इस पॉइंट से लेके ये पॉइंट तक उसका डायमीटर है ना, लेकिन इसका डायमीटर कम है, ये पॉइंट से लेके ये पॉइंट का लेंथ देखो बहुत ही कम लेंथ है। ओके, मतलब कंपेरेटिव टू दिस लेंथ ये लेंथ कम है, और ये लेंथ कम होने की वजह से यहाँ पे जल्दी टूटेगा। ओके, जल्दी टूटने का कारण क्या है, यहाँ पे लेंथ कम, इसी के वजह से ये जल्दी टूटता है। तो अगर किसी कारण से समझ लो आप लोगों ने लैप लेंथ लगा के रखा है और यहाँ पे आप लोगों का थ्रेड वाला पोर्शन समझ लीजिए यहाँ पे आ जाता है, ओके, तब क्या होगा, वो 100% थ्रेड में ही टूटेगा। ओके, तो जो भी हो, बोल्ट एक देखने में इस तरह का होता है, बोल्ट को नट के साथ लगाया जाता है और रिवेट में कोई नट नहीं होता। रिवेट पुराना जमाने में यूज होता था बहुत ज्यादा, आजकल रिवेट का यूज उतना ज्यादा नहीं है जितना कि बोल्ट का यूज है। बोल्ट का एडवांटेज ये है कि इसको हमेशा टाइट ज्यादा, मतलब टाइट अगर लूज भी हो जाते हैं उसको फिर से टाइट किया जा सकता है, तो ये रीयूजेबल है, बोल्ट हमेशा रीयूजेबल है। कुछ स्ट्रक्चर को बनाया, स्ट्रक्चर को खोलना है, बोल्ट नट बोल्ट खोल लो, वो किसी और जगह पे आप लोग बना सकते हो, कुछ और जगह पे यूज कर सकते हो। रिवेट में ऐसा नहीं है, रिवेट अगर लग गया तो वो परमानेंट है, अगर उसको निकालना है तो उसको तोड़ना पड़ेगा। ओके, और अगर लूज है तो उसको तोड़ के दूसरा नया रिवेट लगाना पड़ेगा, पुराना रिवेट यूज एक बार ही यूज होगा। लेकिन रिवेट का एडवांटेज क्या है बोल्ट से, तो रिवेट का एडवांटेज ये है कि वो एयर टाइट होते हैं, इसमें कोई गैप नहीं होता। लेकिन जो हमारा बोल्ट, बोल्ट का जो बोल्टेड कनेक्शन होते हैं उसमें गैप रहते, क्लियरेंस गैप हमेशा रहेगा बोल्ट में, और उसके वजह से बोल्ट आप लोगों को एयर टाइट स्ट्रक्चर नहीं बना देगा। लेकिन अगर आप लोग बॉयलर या उस तरह का कुछ स्ट्रक्चर बना रहे हो जिसको आप लोगों ने मतलब प्रेशर जो रेजिस्ट करना पड़ेगा, जिसके अंदर में इंटरनल प्रेशर कुछ अलग होगा, एक्सटर्नल प्रेशर कुछ अलग होगा, तो उस तरह का स्ट्रक्चर को जनरली रिवेट से बनाया जाता है। पुराने जमाने में जितना भी एरोप्लेन्स था उसमें रिवेट का ही यूज किया जाता था। ओके, तो ये सब चीजें हैं बोल्ट और रिवेट। ओके, आगे बढ़ते हैं फेलियर की तरफ, तो किस किस तरह का फेलियर है, तो हम बात करेंगे फेलियर के बारे में। तो ये हमारा लास्ट पोर्शन होगा और ये सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन भी है और थोड़ा सा बड़ा भी है, फेलियर। तो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तीन तरह का फेलियर। ओके, थ्री फेलियर्स को हम बात करेंगे। ओके, तो सबसे फेलियर होगा, पहला फेलियर शीयर फेलियर, शीयर फेलियर। तो फेलियर के साथ रिलेटेड एक टर्म होते हैं, वो है स्ट्रेंथ।
तो मैं शेयर फेलियर के बारे में बात करूंगा और बोल्ट का शेयर स्ट्रेंथ के बारे में बात करूंगा। तो कोई मुझे बताओ स्ट्रेंथ का डेफिनेशन क्या है? व्हाट इज स्ट्रेंथ? स्ट्रेंथ का डेफिनेशन क्या है? स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स आप लोगों ने पढ़ा है। व्हाट इज स्ट्रेंथ? मैं अगर पूछता हूँ स्ट्रेंथ का मतलब बताओ, स्ट्रेंथ का मतलब क्या है? जोर नहीं है, स्ट्रेंथ का मतलब जोर। ओके, स्ट्रेंथ का एक्सेल मतलब क्या है? व्हाट इज स्ट्रेंथ? कोई बता पाएगा? एनीवन? एकदम सिंपल सा इसका डेफिनेशन है। स्ट्रेंथ का डेफिनेशन ये है, स्ट्रेंथ इज रेजिस्टेंस टू फेलियर। ओके, जिम गए हो, बहुत सारा लोग जिम जाते हैं, तो जिम में आप लोग लोड उठाते हो, तो जितना लोड उठा पाओगे वो आपका स्ट्रेंथ है। अब एक पॉइंट आएगा, मैं अगर लोड बढ़ाता जाऊंगा एक जगह पे आप फेल हो जाओगे, तो फेल होने से पहले जितना लोड लिया था दैट इज आवर स्ट्रेंथ, और जिस पॉइंट पे आप लोगों ने वो रेजिस्ट नहीं कर पाया वहां पे क्या आ जाएगा? फेलियर। तो स्ट्रेंथ एंड फेलियर दो अलग चीज नहीं है, वो एक ही लाइन का आगे और पीछे का पोर्शन है। समझ लो आप लोगों ने 100 kg उठा दिया, ये आपका स्ट्रेंथ है, लेकिन मैंने समझ लो 110 kg बना दिया उसको, और अब आप नहीं उठा पा रहे हो, दैट मीन्स योर स्ट्रेंथ इज 100 kg नॉट 110। तो 100 आप लोगों का स्ट्रेंथ, और 110 दे देंगे तो क्या मिलेगा आप लोगों को? फेलियर। ओके, स्ट्रेंथ एंड फेलियर वो अलग चीज नहीं होता है, वो सेम चीज होते है। आज समझ लो आपको। ओके ठीक है, तो मैंने तो बता दिया शियर फेलियर या शियर स्ट्रेंथ। अब बात करते हैं व्हाट इज शियर स्ट्रेंथ एंड व्हाट इज शियर फेलियर। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से मैं अगर ड्राइंग करना जाऊंगा तो ज्यादा टाइम लगेगा, मैं थोड़ा सा ये पिक्चर से मतलब ला सकता हूँ कि नहीं वो देखता हूँ। ओके, इस पिक्चर में कुछ ज्यादा सा कुछ कुछ नॉट इम्पोर्टेंट थिंग भी है, लेकिन जो भी इम्पोर्टेंट वाला पोर्शन है उसको ही हम कंसीडर कर रहे हैं। तो ये है, ऊपर वाला पोर्शन में ध्यान देने की जरूरत नहीं है, नीचे वाला पोर्शन देखिए आप लोग। ठीक है, तो शेयर लोड की वजह से वो क्या हो जाएगा, अपने जगह पे टूट सकता है, तो यहाँ पे वो टूट जाएगा। शेयर लोड जब आएगा तो ये यहाँ पे टूट जाएगा। ओके, ये चीज को आप लोग अगर टूटा हुआ एक आप लोग एक बोल्ट को सॉरी रिवेट को आप लोग देखोगे, एक टूटा हुआ रिवेट, वो किस पोर्शन से टूटा उसको जानने के लिए मैं आप लोगों के लिए एक पिक्चर ड्रॉ कर रहा हूँ। उपाय तो नहीं है, अल्टीमेट पिक्चर ड्रॉ ही करना पड़ेगा। मैं आप लोगों को ऑर्थोगोनल व्यू को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप लोग जानते हो ऑर्थोगोनल क्या होते हैं, वो 3D जैसा ही होते हैं। ओके, तो ये कहाँ पे टूट जाएगा, ये टूट के साइड में आ जाएगा, दूसरा वाला पोर्शन देखने में कुछ इस तरह से होगा। ओके, तो वो किस जगह पे फेल हुआ? वो इस एरिया पे फेल हुआ। ओके, ये एरिया लोड को नहीं ले पाया। ओके, तो जब इस तरह का फेलियर होगा शियर फेलियर, आप लोग जस्ट ये वाला पिक्चर को ड्रॉ कर दीजिएगा। अगर आप लोग को पूछता है व्हाट इज शियर फेलियर, आप लोग को जस्ट ये वाला पोर्शन को ड्रॉ करना है, बाकी सारा चीज को छोड़िए। ओके, बाकी सारा चीज इंपोर्टेंट नहीं है, ये जरा ये पिक्चर आप लोग का इंपोर्टेंट है। ये पिक्चर जस्ट आप लोग को समझने के लिए बता रहा हूँ कि जब ये शेयर फेलियर हुआ
वो लोड जो था, जो शेयर लोड यहाँ पे अप्लाई किया, उसने क्या तोड़ा, ये वाला पोर्शन को तोड़ा। अब ये जो टूट रहा है, ये स्ट्रेंथ किसके ऊपर डिपेंड करता है, इसका मेटेरियल और इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया के ऊपर डिपेंड करेगा। तो अगर मुझे शेयर स्ट्रेंथ कैलकुलेट करना है इस लो इस रिवेट का, अगर शेयर स्ट्रेंथ चाहिए, शेयर स्ट्रेंथ, शेयर स्ट्रेंथ बोलेंगे तो इसका मतलब क्या, दिस इज ए काइंड ऑफ फोर्स ऑनली, जितना फोर्स ये रेजिस्ट कर पाएगा दैट इज इट्स स्ट्रेंथ। तो फोर्स किस तरह से होते हैं, फोर्स आते हैं एरिया और इसके साथ क्या मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, एरिया के साथ क्या मल्टीप्लाई करने पर फोर्स मिलता है, बताओ। स्ट्रेस। वेरी गुड, स्ट्रेस। अब क्योंकि ये स्ट्रेंथ बोल रहा हूं मैं, फोर्स नहीं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ का मतलब है ये इसका कैपेसिटी है ना, तो इसमें हम बोलेंगे परमिसिबल स्ट्रेस। एरिया इंटू परमिसिबल स्ट्रेस। अब इसका एरिया कितना होगा, पाई बाय फोर इंटू डी स्क्वायर। ओके, डायमीटर को हम कंसीडर करेंगे और इसका जो हम कंसीडर करेंगे अल्टीमेटली परमिसिबल स्ट्रेस जो है इसको हम कंसीडर करेंगे ताओ से, ताओ वी एफ। ओके, तो ये क्या हुआ, शियर स्ट्रेंथ ऑफ ए रिवेट, शियर स्ट्रेंथ ऑफ ए रिवेट पाई बाय फोर डी स्क्वायर इंटू ताओ वी एफ। आप लोगों को एरिया को कंसीडर करना होता है। ओके, दैट इज योर स्ट्रेंथ। ओके, बाय द वे जब रिवेट को जब ओरिजिनली मिलता है, एक बार वापस चलते हैं यहाँ पे। हाँ, रिवेट जब ओरिजिनली रहता है इसका थिकनेस कम होता है। ओके, और इसको हम डी डैश भी बोल सकते हैं। ओके, कभी कभी इसको डी डैश बोला जाता है, तो उसका थिकनेस जो है वो जनरली कम होते है, तो उसका ओरिजिनल जो डायमीटर होता है इसको हम जनरली कंसिडर नहीं करते। जो फाइनल डायमीटर होता है उससे ज्यादा होता है, तो ओरिजिनल डायमीटर डी बोल देता हूँ, ये है नॉमिनल डायमीटर। अब जब इसको यूज करेंगे तब वो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, तो उसको हम डी बोलेंगे। दैट इज आवर इफेक्टिव डायमीटर कंप्लीटली। ओके, किसी किसी जगह पे इसको डी नॉट भी बोला जाता है। डी नॉट मतलब वो होल का डायमीटर होता है जिसको ये फिल अप कर देगा, तो बेसिकली डी नॉट ही उसका साइज हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे डी कंसीडर कर रहा हूँ। डी का मतलब आप लोग समझ लो, डी इज द इफेक्टिव इफेक्टिव डायमीटर। ओके, इसको हम फाइनल डायमीटर बोल देते हैं, फाइनल डाया ऑफ रिवर। ओके, क्लियर है सभी को, शियर स्ट्रेंथ मिल गया। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे दूसरा एक स्ट्रेंथ के बारे में, दैट इज आवर बियरिंग स्ट्रेंथ। बियरिंग स्ट्रेंथ, तो ये बियरिंग स्ट्रेंथ तो अगर आप लोगों को देखना है बियरिंग स्ट्रेंथ को किस तरह से आप लोग कंसिडर करते हो, व्हाट इज बियरिंग, बेसिकली लोड को बियर करना, दैट इज बियरिंग स्ट्रेंथ। ओके, तो जब तक वो लोड को बियर कर पाएगा वो अपने जगह पे पूरा स्ट्रेट फॉरवर्ड रहेगा, और जब वो बियर नहीं कर पाएगा तो वो क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। ओके, तो बियरिंग फेलियर किस तरह से होता है, बियरिंग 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 फेलियर, बियरिंग फेलियर का पिक्चर मैं आप लोगों को देने की कोशिश कर रहा हूँ। बाय द वे आप लोगों को और एक चीज मुझे दिखाना था शियर फेलियर में, मैं बियरिंग फेलियर के बारे में ऑब्वियसली मैं आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन एक चीज और आप लोगों को एक चीज बता देता हूँ अभी। यहाँ पे एक चीज को मैं पूछ करता हूँ, वो मुझे अभी बताना होगा नहीं तो बाद में नहीं मिलते। तो आप लोग जानते हो जो ऊपर वाला कनेक्शन है वो है लैप जॉइन, दूसरा है बाथ जॉइन, एंड टू एंड जॉइन। ओके, तो यहाँ पे लैप जॉइन में जो फेलियर होता है शियर फेलियर, वो
सिंगल एरिया में होता है, सिंगल क्रॉस सेक्शनल एरिया में इसमें फेलियर होते हैं। लेकिन अगर बीच में अगर मैंने किसी में लैप ज्वाइंट की जगह मैंने अगर यहाँ पे एक बात ज्वाइंट कंसिडर कर लिया, तो यहाँ पे इस तरह का दो दो क्रॉस सेक्शन जगह पे फेल होना है, ठीक है। तो इस तरह का फेलियर को इस तरह का फेलियर जो आप लोगों को मिलता है, इसको आप लोगों को बोलना पड़ेगा डबल शियर। ओके, डबल शियर। और ये है आप लोगों का सिंगल शियर फेलियर। ओके, तो डबल शियर फेलियर, सिंगल शियर फेलियर, इन दोनों में से डबल शियर फेलियर में स्ट्रेंथ ज्यादा चाहिए होता है, क्योंकि यहाँ पे दो क्रॉस सेक्शनल एरिया को तोड़ना पड़ेगा। तो इसका जो फॉर्मूला होगा वो होगा 2 into pi by 4 into d square into आप लोगों को कंसीडर करना पड़ेगा tau vr। यहाँ पे ये एक्स्ट्रा 2 आ जाता है, क्योंकि यहाँ पे दो क्रॉस सेक्शनल एरिया में फेलियर आप लोगों को दिखाई देगा। ओके, दो जगह पे फेलियर होगा। हाउएवर यहाँ पे कितना जगह पे फेलियर होगा, एक जगह पे फेलियर होगा। ओके, यही डिफरेंस है डबल शियर एंड सिंगल शियर में। क्लियर हो गया। अब बियरिंग फेलियर के बारे में बात करते हैं। तो बियरिंग फेलियर को मैं पिक्चर को देख रहा था, लेकिन पॉसिबल मिला नहीं मुझे पिक्चर, तो मैं ही ड्रॉ कर देता हूँ। अब देखो यहाँ पे मैं कंसीडर कर रहा हूँ एक रिबेट को, यहाँ पे मैं कंसीडर कर रहा हूँ। अब रिबेट ड्रॉ करना भी थोड़ा मुश्किल हो गया, तो मैं रिबेट को इस तरह से बना रिबेट यहाँ पे एक रिबेट में कंसीडर कर। अब समझ लो ये दोनों, इसमें इस तरह का फोर्सेस है, इसमें इस तरह का फोर्सेस है। शियर फेलियर तो शियर फोर्स तो आ ही रहा है अल्टीमेटली, ओके। लेकिन हम बियरिंग के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम बियरिंग को ही देखते हैं। वो बियरिंग किस तरह से, इस तरह से देखते हैं। अब बियरिंग में क्या होगा आप लोग देखो, ये तो ओरिजिनल पोजीशन था। अब मैं इसका जो इसको थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या होगा इसको देख लेते हैं। ये ऊपर वाला पोर्शन तो वैसे ही रहेगा, ये स्लीप हो जाएगा अपनी जगह से। ऊपर वाला पोर्शन इस तरह से रहेगा, जो इसका सेव है वो इस तरह से बन जाएगा। ओके, तो जब फोर्स आया तो ये क्या हो गया, वो शियर फेलियर नहीं हुआ, वो क्या हुआ उसमें इस तरह का वो स्लिप हो गया अपने जगह से, ठीक है। तो समझ लो ओरिजिनल पोजीशन यहाँ पे था, वो ओरिजिनल पोजीशन इसका भी यहाँ पे था, दोनों अपने जगह से थोड़ा स्लिप हो गया। ये अपने जगह से, ये ओरिजिनल ये पोजीशन था, यहाँ से यहाँ तक पहुंच गया। ये है बियरिंग फेलियर, बियरिंग स्ट्रेंथ या बियरिंग फेलियर। ओके, तो बियरिंग फेलियर में क्या हो रहा है, तो वो अपने जगह पे इस लोड को ले नहीं पाया, वो बियर नहीं कर पाया। ओके, अब एक बियरिंग फेलियर को समझने के लिए हम एक दूसरा रिवेट का ऑर्थोगोनल शेप को देखते हैं। ओके,
सो ये दो मतलब आप लोग देख रहे हो, ये मतलब एक डिफॉर्म वाला पोर्शन है, तो इसका ऊपर की तरफ हम डॉटेड लाइन से इसका सर्कुलर पोर्शन को देखते हैं। ओके, इस तरह से कहीं पे कनेक्ट होगा। ओके, समझ लो इसका फोर्स एक इस डिरेक्शन में, दूसरा फोर्स इस डिरेक्शन में। सो इसको मैं थोड़ा सा बना लिया। ओके, अब यहाँ पे जो ऊपर वाला पोर्शन में जो फोर्स आ रहा है वो कौन सा एरिया पे आ रहा है, अगर आप लोग देखना चाहोगे वो ये एरिया। जो भी फोर्सेस आ रहा है इसके अंदर में, ये वाला एरिया में फोर्सेस आ रहा है। ओके, ये एरिया पे आ रहा है। सिमिलरली यहाँ पे जो भी फोर्सेस आ रहा है वो भी दूसरा एरिया में आ रहा है। ओके, तो ये एक्चुअली में इस तरह का सर्कल होगा ना, वो सर्कल होगा ना, तो ये एरिया को हम कंसिडर कर हैं, इस एरिया को हम कंसिडर कर रहे हैं। ओके, तो इस एरिया में सारा का सारा इस डिरेक्शन में फोर्सेस है, और इस एरिया में फोर्सेस जो है वो इस डिरेक्शन में है। ओके, अब यहाँ पे ये एरिया किसके ऊपर डिपेंड करेगा, आप लोग देखो ये एरिया किस तरह से कैलकुलेट करोगे। तो मैं अगर बोलता हूँ कि इसका थिकनेस T1 है और इसका थिकनेस T2 है, जस्ट समझने के लिए आप लोग देख लो, पहला वाला पोर्शन को मैं बोल रहा हूँ ये है T1, और ये है दूसरा वाला पोर्शन है T2। तो आप लोग मुझे बताओ T1 पोर्शन में बियरिंग एरिया कितना होगा, कोई मुझे बता पाएगा? T1 प्लेट के जगह पे जो बोल्ट रिवेट है उस रिवेट का ये वाला है बियरिंग एरिया, बियरिंग एरिया। तो बियरिंग एरिया कितना होगा, व्हाट इज द बियरिंग एरिया हियर? T1 इंटू डी, सोचो होगा कि नहीं? डी फॉर डायमीटर, इसका डायमीटर ये है डी, है ना, और ये जो क्योंकि ये प्लेट में ही बेंड होगा, बेंड वाला पोर्शन तो ये प्लेट की जगह पे ही है, तो दिस इज T1। T1 इंटू डी आप लोगों को क्या मिलेगा, बियरिंग एरिया मिलेगा। सिमिलरली इसका बियरिंग एरिया कितना है, T1 सॉरी T2, T1 नहीं, ये कितना है T2, T2 इंटू डी। ओके, तो ये होगा आप लोगों का इस पोर्शन का बियरिंग एरिया। ओके, क्लियर है? मुझे बता दो क्लियर है कि नहीं, तब मुझे पता चलेगा कि मैं ठीक ही बना रहा हूँ। यस सर। वेरी गुड, वेरी गुड। ओके, तो ये बियरिंग एरिया हो गया, ये बियरिंग एरिया, ये बियरिंग एरिया। लेकिन फोर्स, फोर्स के लिए आप लोग को ऑब्वियसली इसके साथ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा एक परमिसिबल स्ट्रेस को, इसको हम बोलेंगे सिग्मा TF, या यहाँ पे आएगा सिग्मा TF। अब आप लोग पिक्चर से तो ये बता ही सकते हो T1 इज लेस देन T2, है ना? तो अगर मैं बोलता हूं कि ये बियरिंग स्ट्रेस का, बियरिंग फेलियर का फॉर्मूला है या बियरिंग स्ट्रेंथ का फॉर्मूला है ये दोनों, तो T1 T2 से छोटा होने के कारण इसमें कम स्ट्रेंथ का वैल्यू मिलेगा या ज्यादा स्ट्रेंथ का वैल्यू मिलेगा? ओके, कौन सा आप लोग फॉलो करोगे, स्मॉलर को या हायर को? स्ट्रेंथ के मामले में हम हमेशा स्मॉलर वैल्यू को कंसिडर करते हैं, ठीक है? तो इसका मतलब बियरिंग स्ट्रेंथ या बियरिंग फेलियर जो भी हो, बियरिंग स्ट्रेंथ का जो फॉर्मूला है, बियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ ए रिवेट इज गिवन बाय डी इंटू टी इंटू सिग्मा पी एफ। सिग्मा पी एफ इज बियरिंग स्ट्रेस और टी है थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट, थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट। ओके, अब अगर मैं यहाँ पे डबल इस तरह का लैप ज्वाइंट ना कंसिडर करके एक बाद ज्वाइंट कंसिडर करता हूं तो क्या होगा, एक कनेक्शन यहाँ पे है, ओके, ओरिजिनल प्लेट यहाँ पे समझ लो, ओके, और दूसरा पावर प्लेट समझ लो यहाँ पे।
जरूरी है, अभी भी इसको सिलेक्ट करते हैं। और एक्सिस लास्ट समझ लो, ये जो भी हो ये एक बात जॉइंट है आप लोगों का। यहाँ पे जब आप लोग बात जॉइंट कंसीडर करोगे तो एक्सिस देखना, तो प्रॉब्लम क्या होता है कि यहाँ पे जो ये वाला प्लेट है वो इस डिरेक्शन में जा रहा है, ये वाला प्लेट समझ लो इस डिरेक्शन में जा रहा है, इस प्लेट के साथ कनेक्टेड। हाँ हाँ पूछो। तो मेरे स्क्रीन ब्लैंक आ रहा है। स्क्रीन ब्लैंक, सभी का ब्लैंक आ रहा है क्या? हाँ सर ठीक। मेरे सर 10 मिनट हो गया क्या? ओके, आप शायद आपका इंटरनेट का कुछ प्रॉब्लम हो रहा है क्या? एक बार आप रिस्टार्ट कर लो तो मोस्ट प्रोबेबली आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, करके देखो। एनीवे, तो आप लोगों को मैं बता रहा हूँ कि जो ये कवर प्लेट है इसको हम बोलते हैं कवर प्लेट। ओके, ये है मेन प्लेट, ये भी कवर प्लेट। ओके, तो यहाँ पे अगर मैं टेंशन कंसीडर कर रहा हूं तो इस पोर्शन में जो कवर प्लेट होगा वो इस डायरेक्शन में मूव कर रहा होगा। ओके, तो जब भी आप लोग यहाँ पे बियरिंग कैलकुलेट करोगे, बियरिंग फेलियर को कंसीडर करना है तो थिकनेस कंसीडर करना है ना, तो मैं बता रहा हूँ समझ लो आप लोगों का, इसका जो थिकनेस है इसको मैं बोल रहा हूँ दिस इज थिकनेस ऑफ प्लेट टीपी। मेरा टी थोड़ा सा वियर्ड से ले लेता है, टीपी। ओके, दूसरा जो आप लोगों का दूसरा कंसीडर करता हूं, यहाँ पे ये थिकनेस, और यहाँ पे भी आप लोगों को एक थिकनेस मिलेगा, यहाँ पे ये वाला। ये दोनों होगा आप लोगों का टी सी या ये टी सी, वन टू कंसीडर कर रहा हूँ। हम अलग अलग साइज का कवर प्लेट भी यूज कर सकते हैं या सेम साइज का कवर प्लेट भी यूज कर सकते हैं, सेम हो या अलग हो दोनों को टी सी इस तरह से कंसीडर करते हैं। जब आप लोग यहाँ पे कंसीडर करोगे, देखो यहाँ पे तो कंसीडर करना आसान है कि ये थिक है, थिनर है, ये थिकर है, तो थिनर को यूज करना है तो टी वन को पुट कर देते हैं यहाँ पे, टी के जगह थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट आ जाएगा। यहाँ पे भी यही फॉर्मूला है, लेकिन यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, कॉम्बाइंड थिकनेस। जब आप लोग कंपेयर कर रहे होंगे ना, जब आप लोग मेन प्लेट या कवर प्लेट किसका थिकनेस लू, तो दोनों कवर प्लेट का थिकनेस को ऐड करना पड़ेगा, टी सी वन प्लस टी सी टू, इसको कंपेयर करना पड़ेगा टी पी के साथ। इन दोनों में से जो मिनिमम आएगा वो इस फॉर्मूला में ये टी के जगह ले लेगा। ओके, कभी कभी मेन प्लेट ज्यादा बड़ा होता है कवर प्लेट से, बहुत कम केसेस में होते हैं मेन प्लेट का साइज कवर प्लेट से बड़ा, दोनों कवर प्लेट का टोटल साइज से बड़ा, बहुत कम टाइम होते हैं। लेकिन फिर भी अगर इस तरह का न्यूमेरिकल करने दिया जहां पे मेन प्लेट का थिकनेस टीपी का वैल्यू कॉम्बाइंड थिकनेस ऑफ कवर प्लेट से ज्यादा होता है, तो यहाँ पे टी के जगह ये कॉम्बाइंड स्मॉलर वैल्यू को हम पुट करेंगे, मतलब कॉम्बाइंड थिकनेस ऑफ द कवर प्लेट को हम कंसिडर करेंगे इस टी के जगह पे। क्लियर है? जो भी स्मॉलर होगा उसको हम यहाँ पे कंसिडर करेंगे, और जब हम बात जॉइंट के बारे में बात करते हैं, डबल कवर बात जॉइंट बोलते हैं इसको, डबल कवर बात जॉइंट में होगा क्या कि आप लोगों को दोनों कवर का कॉम्बाइंड थिकनेस को कंसीडर करना पड़ेगा एक साथ। क्लियर है? तो दिस इज ए बियरिंग फेलियर, बियरिंग स्ट्रेंथ या बियरिंग फेलियर। ओके, लास्ट में आता है सबसे लेस यूज होने वाला फेलियर, वो है टेंशन फेलियर। टेंशन फेलियर, तो टेंशन फेलियर जनरली आप लोगों को मैं इस जॉइंट के थ्रू तो दिखा नहीं पाऊंगा, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कहीं कहाँ पे टेंशन फेलियर आ सकता है उसके बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों को बताने की कोशिश करता हूँ। चलो समझ लो,
इस तरह का एक आई सेक्शन है एकदम। मैं जो आप लोग देख सकते हो समझ सकते हो इस तरह का एग्जाम्पल देने की कोशिश कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, आई सेक्शन समझ लो, इसको एज ए कॉलम यूज किया जा रहा है। ओके, यू आर यूजिंग दिस एज ए कॉलम। अब यहाँ पे मैं एक कुछ कनेक्शन लगा रहा हूँ, समझ लो, एक ब्रैकेट का जॉइंट को मैं बनाने की कोशिश रहा हूँ। तो आप लोगों को इस तरह का कनेक्शंस के बारे में आप लोग जानते ही हो, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये नहीं बताऊंगा तो बहुत सारा लोगों को समझ में नहीं भी आ सकता है, या ये क्लियर विजुअलाइजेशन नहीं मिलेगा आप लोगों को। ओके, तो ये क्लियर विजुअलाइजेशन के नाम पे ही देख रहे हैं हम ये चीज को। थोड़ा सा टाइम वेस्टेज होते हैं लेकिन फिर भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि कहाँ पे ये टेंशन फेलियर को यूज करना पड़ेगा, वो भी आप लोगों को बार बार मुझे बताना नहीं पड़ेगा। अब देखो ये तो वैसे ही कनेक्ट नहीं होगा ना, यहाँ पे कुछ कनेक्शन के लिए कुछ यूज करना पड़ेगा। हम वेल यूज करते हैं इन जनरल, लेकिन क्योंकि हम बोल्ट या रिवेट के बारे में बात कर रहे हैं, यहाँ पे वेल के बारे में बात नहीं करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, यहाँ पे मैं एंगल सेक्शन प्रोवाइड करूंगा, एक एंगल सेक्शन को इस तरह से प्रोवाइड करूंगा, और यहाँ पे भी वही काम करूंगा, एक एंगल सेक्शन को इस तरह से प्रोवाइड करूंगा। ओके, तो वो एंगल सेक्शन पूरा का पूरा लेंथ रहेगा, पूरा का पूरा लेंथ, या फिर हम एंगल सेक्शन को कंसीडर करेंगे तो पूरा लेंथ में रहेगा एंगल सेक्शन। ये लाइन को ड्रॉ करना बहुत ही मुश्किल होता है यहाँ पे, जो भी हो मैंने किसी तरीके से कर लिया। ओके, तो ये इस तरह से कनेक्ट रहेगा इसके साथ। तो कुछ रिवेट्स आप लोग यहाँ पे लगाओगे जो इसको कनेक्ट करके रखेगा, मतलब ब्रैकेट सेक्शन को कनेक्ट करके रखेगा इस एंगल के साथ। सिमिलरली आप लोग कुछ रिवेट्स को क्या करोगे, इस जगह पे लगाओगे। सो हमारा फ्लैंज है, बीम का जो फ्लैंज है उसके साथ कनेक्ट रहेगा ये वाला पोर्शन। ओके, तो इसमें लोड रहेगा जो भी हो, लोड बोर्ड रहेगा यहाँ पे, तो आप फाइनल जो पिक्चर आप लोगों को दिखाई देगा, फाइनल जो आप लोगों को ड्राइंग दिखाई देगा, अगर आप लोग इस डिरेक्शन से देखोगे तो आप लोगों को क्या दिखाई देगा मैं उसके बारे में बता रहा हूँ। आप लोग इस डिरेक्शन से देखोगे तो आप लोगों को यहाँ पे दिखाई देगा एक बीम, सॉरी एक आई सेक्शन जो इस तरह का दिखाई देगा, क्योंकि फ्लैंज वाला पोर्शन जो है वो इस तरह से दिखाई देगा। ओके, दोनों साइड में इस तरह से आप लोगों को फ्लैंज दिखाई देगा। ओके, फिर उसके बाद जो मैं बोल रहा हूँ कि समझ लो कि ये आप लोगों का ब्रैकेट है, तो ब्रैकेट इस तरह से दिखाई देगा। और मैंने अगर यहाँ पे जो पहले जैसे बताया कि अगर मैंने इस तरह का गलती कर रहा हूँ, इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसको बना लेता हूँ कलर ब्लैक। ओके, अब ब्लू कलर को यूज करता हूँ और यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि अगर मैं यहाँ पे कंसीडर किया एक एंगल, इस तरह का वो एंगल दिखाई देगा, एंगल यहाँ पे आएगा और एंगल का जो रिवेट्स है वो इस डिरेक्शन में लगा होगा। ओके, तो जो भी लोड आया इस तरह से आएगा तो वो फाइनल कंडीशन में ये क्या करेगा, ये वाला पोर्शन जो है ब्रैकेट वो नीचे जाने की कोशिश करेगा, तो ब्रैकेट जो है वो कुछ इस तरह का हो जाएगा और जो यहाँ का जो कनेक्शन है वो कुछ इस तरह से बनेगा, ब्रैकेट इस तरह से बैंड हो जाएगा। तो ये वाला जो रिवेट है वो रिवेट को क्या करेगा, वो एंगल अपने साथ खींचेगा। ओके, अब उस रिवेट पे जो आएगा उसको हम बोलेंगे टेंशन। ओके, तो ये रिवेट अभी टेंशन में है इस पोर्शन में, जब वो इस तरह से अपने जगह से हिल जाएगा, अगर वो इस तरह से हिल जाते हैं ठीक है, तो इसको हम बोलेंगे डिफॉर्म, डिफॉर्म पोजीशन। ओके, और ये वाला पोर्शन में आएगा अभी टेंशन स्ट्रेस। ओके, तो
तो यहाँ पे आप लोगों को टेंशन स्ट्रेस टेंसाइल स्ट्रेस मिलेगा। ओके, टेंसाइल स्ट्रेस का जो फॉर्मूला है बहुत सिंपल, आप लोग अगर कंसीडर करोगे इसके जैसा ही है, मतलब क्योंकि इसमें एक क्रॉस सेक्शनल एरिया ही यूज होगा, ओके, लेकिन उसका जो स्ट्रेस है वो अलग है। तो टेंशन फेलियर या टेंसाइल स्ट्रेंथ, is equal to pi by 4 into d square into sigma, हम इसमें जो stresses को consider करते हैं sigma tf बोलते हैं इसको, tf ये है permissible tensile stress, okay? तो ये है हमारा tensile strength of the beam, basically ये सब को आप लोगों को कंसीडर करना है। हम जस्ट डायरेक्टली फास्टनर्स का फेलियर को बारे में देख रहे हैं, तो ये आप लोग के लिए एक इम्पोर्टेंट पोर्शन है। सिमिलरली आप लोग के लिए इम्पोर्टेंट जो अगर आप लोग कंसीडर करोगे कि आप लोग का इम्पोर्टेंट ये फॉर्मूला, ये एक फॉर्मूला है शियर स्ट्रेंथ का फॉर्मूला, ओके। दूसरा इम्पोर्टेंट फेलियर जो है बियरिंग फेलियर है, बियरिंग फेलियर का आप लोग का फॉर्मूला ये है, ओके। और तीसरा आप लोग का, ये इतना ज्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी इस तरह का कंडीशन में टेंशन फेलियर को आप लोग देखना पड़ेगा, टेंसाइल स्ट्रेंथ को देखना पड़ेगा। सो दिस इज योर टेंसाइल स्ट्रेंथ का फॉर्मूला, ओके। इसके अलावा अभी मेंबर भी फेल होते हैं, तो मेंबर का फेलियर के बारे में हम नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे, आज हम यहाँ पे ही रुक जाते हैं। सभी को समझ में आ गया है ना? तो स्टूडेंट्स घट गया है, क्या हुआ सभी को, मतलब उनको बोर लग गया है या नेटवर्क का इशू है? ठीक है स्टूडेंट्स, तो मैं आप लोग को ये वाला जो जो मैंने ये बनाया आज आप लोग का जो क्लास नोट्स है, मैं उसको आप लोग खुद बनाओ ज्यादा अच्छा है। मैंने तो कुछ राफली बना दिया है, मैं जस्ट आप लोग को समझा रहा हूँ, आप लोगों को अपने हिसाब से बनाना है, ओके। तो मैं इसका एक पीडीएफ आप लोग का ग्रुप में शेयर करूंगा थोड़े देर के बाद, ओके। और आप लोगों को अभी सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है जो मैंने टाइप्स ऑफ मेंबर्स के बारे में बताया उसके ऊपर क्वेश्चन आता है। दूसरा आप लोग का क्वेश्चन न्यूमेरिकल आएगा, और न्यूमेरिकल के लिए ये तीनों फॉर्मूला आप लोग को याद रखना, ओके। तो इन तीनों फॉर्मूला को आप लोग देखिए, फॉर्मूला को समझिए किस तरह से ये फॉर्मूला को यूज किया, क्यों एक में पाई बाय फोर डी स्क्वायर आया, क्यों बियरिंग में हमने ये वाला फॉर्मूला यूज किया, ओके। ये दोनों कंडीशन मैंने आप लोग को समझा दिया ही है, लेकिन फिर भी आप लोग एक काम करो कि इसको जितना हो सके याद करने की कोशिश करो, ओके। तो ठीक है, आज हम इधर पे रुक जाते हैं, नेक्स्ट क्लास कल सेम टाइम पे हम करेंगे, ठीक है? ओके ओके एवरीवन, हैव ए गुड नाइट स्टूडेंट्स, गुड नाइट, गुड नाइट स्टूडेंट्स।